डुगू डुगू। ये बिट्टू, ये तो फोन में जाके क्यों बैठ रहे हो बिट्टा? इधर भी बैठ सकते हो ना, फिर फोन ही में बैठना है आपको है? ये कौन से लड्डू मिल रहे हैं? अरे बैठ जाओ, बैठे रहो बैठे रहो। अच्छा अपनी शक्ल तो दिखा दो सबको एक बार। कीच कीचा लग लो मैं आज हन्नी हन्नी करके बता दो सबको, आज आपने हन्नी करी है। अरे भाई